Hello, namaskar, and a very good evening to all the viewers watching NCRT's live interactive session. This is Simran Singh, and you have all connected with us through eVidya channel number 6 to 12. And besides this, we have so many different mediums through which you all can reach out to us. It's around 4 p.m. on your watch, and regularly from 4 till 5, we have our significant programs for all of you. And today, we are going to discuss the journey of National ICT Awardee Teacher. Now, just providing you a glimpse who National ICT Awardee Teachers are. Well, they are resource persons of the nation who have contributed immensely in the process of teaching and learning by coming up with new interventions, maybe teaching and learning interventions to make the classrooms more easy and conducive for their students by and large. And at the same time, we come up with these sessions to showcase the journey of National ICT Awardee Teachers so that we can inspire all our viewers. Now, the awaited moment is who is the recipient of National ICT Award who has connected with us. I will be introducing you to him, but before that, here is an important piece of information for all of you. We are proud of the fact that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in this year, that's 2023. The nation is deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency is a watershed moment in her history as it seeks to play a very important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of everyone and, in doing so, manifesting the true spirit of Vasudhaiv Kutumbakam, or should I say, the world is one family. And viewers in this live session, if you have any of the queries, anything you would like to ask or you would like to connect with our experts, then here is a contact number flashing on your screens. Feel free to give us a call in case of doubts at 8800440559. And besides this contact number, you can always write to us at the mail ID flashing on your screens. It is training.helpdesk@ciet.nic.in. So let me introduce you to the recipient of National ICT Award who has connected with us through online modality. He is Dr. Asad Ahmed sir. Namaskar sir. Namaskar ma'am. Good afternoon, we welcome you. Thank you. Sir is PGT Economics, serving at Kendriya Vidyalaya from IIM Prabandhnagar, Lucknow. He has a wide experience in the field of education. He has also served as a resource person and guest speaker for various esteemed institutes. He has provided his able guidance to students through teaching and learning interventions on varied subjects and topics. And sir, I'll request you to please share a few more flowers from your bucket of knowledge and your experiences with all our viewers. थैंक यू मैम. थैंक यू. मैं सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूँ CIT NCRT को जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आज अपनी ICT जर्नी के बारे में जितने भी हमारे साथी हैं, जो व्यूवर्स हैं, उनके साथ इस जर्नी के बारे में शेयर कर सकूँ कि कैसे मुझे ICT के बारे में जानकारी हुई और किस तरह से मैंने ICT में काम करते हुए अपनी टीचिंग लर्निंग को आसान बनाया है. मेरा नाम असद अहमद है. मैं केंद्रीय विद्यालय IIM लखनऊ में PGT इकोनॉमिक्स के पद पर कार्यरत हूँ. ये जर्नी अगर मैं बात करूँ स्कूलिंग की अपने, तो 1999 इज द ईयर जब मैंने पहली बार कंप्यूटर देखा. उस समय मैं था और हमारे यहाँ पहली बार एक कंप्यूटर इंस्टीट्यूट ओपन हुआ और वहाँ पर जाने के लिए भी बड़े रिस्ट्रिक्शंस होते थे कि नहीं, आप ऐसे नहीं जा सकते, वैसे नहीं जा सकते. तो ऐसा लगता था कि कंप्यूटर कोई बहुत बड़ी चीज़ है और इसका कैसे लोग इस्तेमाल करते होंगे, किस तरह से ये काम करता होगा. उसके बाद फिर ग्रेजुएशन में आने के बाद फिर मैंने कंप्यूटर कोर्स करना शुरू किया, कंप्यूटर सीखना शुरू किया, मास्टर्स किया. मास्टर्स के बाद जब मैंने डॉक्टरेट किया, उस समय PhD करते टाइम, उसके बाद फिर मैंने कंप्यूटर का इस्तेमाल खूब किया क्योंकि जो PhD की जो मेरी थीसिस थी, जो भी रिसर्च पेपर्स थे, जो भी डायग्राम थे, जो भी ग्राफ थे, वो सारी चीज़ें मैंने खुद से बनाई और खुद से कोशिश की कि मैं इन सारे कामों को खुद से करूँ जिससे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकूँ.
आफ्टर दैट मैंने जॉब स्टार्ट की और 2009 में मैं केंद्रीय विद्यालय गुना में पदस्थ हुआ। पीजीटी इकोनॉमिक्स के पद पर मेरी पहली जॉब थी। और एक्चुअल अगर आईसीटी जर्नी का स्टार्ट देखा जाए तो केंद्रीय विद्यालय में आने के बाद ही हुआ, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय एक वर्ल्ड वाइड रिनोन्ड जो है वो इंस्टीट्यूशन है स्कूलिंग के लिए। और वो सारी सुविधाएं जो एक टीचर को चाहिए, जो एक टीचर को रिक्वायर्ड होती है अपनी टीचिंग लर्निंग को आसान बनाने के लिए, वो सारी सुविधाएं वहाँ पर अवेलेबल थी। तो धीरे धीरे चूंकि नया था, धीरे धीरे आईसीटी की बहुत जानकारी भी नहीं थी, कंप्यूटर सीखना शुरू किया, वर्ड पे फाइल बनाना और पहले बेसिक जो काम होते हैं प्रेजेंटेशंस बनाना, क्वेश्चन पेपर्स बनाना, इस तरीके की चीज़ें जो है वो मैं करता रहा। और इसके साथ ही धीरे धीरे समय भी जो है वो निकलता रहा। फिर मुझे YouTube चैनल के बारे में जानकारी हुई, उसके बाद मैंने अपना एक YouTube चैनल बनाया। हालांकि उस YouTube चैनल पर बहुत ज़्यादा चीज़ें मैं अपलोड नहीं कर सका, क्योंकि बहुत जानकारी मुझे नहीं थी। धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए 2015 के बाद अगर मैं बात करूँ, तो उसके बाद मेरी ICT में पकड़ ज़्यादा हुई। और वो भी ऐसे हुआ कि 2016 में जब मैं केंद्रीय विद्यालय मुंगावली में था, तो वहाँ पर टीचर्स की अवेलेबिलिटी नहीं थी, जिसकी वजह से मुझे जिम्मेदारी दी गई कि जो डिफरेंट स्कूल्स हैं उस भोपाल रीजन के, करीब 17 स्कूल्स ऐसे थे जहाँ पर जो है टीचर्स नहीं थे, तो ये हुआ कि आपको उन स्कूल्स में जाना है और वहाँ पर आपको बच्चों को पढ़ाना है। तो डेपुटेशन पर मुझे भेजा गया। 15-16 के सेशन में ये काम मैंने किया। देन 16-17 सेशन में अगेन मुझे जिम्मेदारी दी गई कि आपको फिर से उन्हीं स्कूल्स में जाना है। उस समय मुझे ये लगा कि कोई ऐसा रास्ता जो है वो ढूंढा जाए जिससे कि हम बच्चों तक एक जगह से बैठ करके पहुंच सकें, एक जगह रह करके पहुंच सकें और बच्चों को ज़्यादा समय तक उनके साथ जुड़े रह सकें। क्योंकि डेप्यूटेशन पे 2 दिन 4 दिन के लिए जाना होता था, उसमें बच्चों को बहुत अच्छे से हम अपना जो डिलीवर है चीज़ें वो नहीं कर पा रहे थे। तब स्काइप क्लासेस के बारे में विचार आया कि क्यों ना स्काइप के थ्रू क्लासेस चलाई जाएं। और जब स्काइप क्लासेस के बारे में विचार आया, फिर वहां से मेरी एक्चुअल आईसीटी की जर्नी स्टार्ट होती है, जहां उसके बाद मैंने बड़े पैमाने पर जो है आईसीटी का इस्तेमाल अपने टीचिंग लर्निंग में किया, और जहां से मैंने बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से आईसीटी के थ्रू पढ़ाया। तो मैं आपको जस्ट एक ब्रीफ देना चाहता हूँ आईसीटी के बारे में, कि सबसे पहले तो बात ये आती है कि आईसीटी है क्या। तो अगर हम आईसीटी की बात करें तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में आईसीटी कहते हैं। और इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन मतलब सूचना और प्रसारण, जो हमें कोई सूचना किसी तक पहुंचानी है, जो प्रसारण हमें कुछ करना है, उसके लिए हम जिन मीन्स का इस्तेमाल करते हैं उसको हम बेसिकली आईसीटी कह सकते हैं। इनपुट सोर्स आउटपुट सोर्स के रूप में इसको हम कैटेगराइज कर सकते हैं। अगर हम आईसीटी स्किल्स की बात करें, तो आईसीटी स्किल्स में एक्सेस एसेस करना, स्टोर करना, प्रोड्यूस करना, प्रेजेंट करना और इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज और कम्युनिकेशन, ये सारी चीज़ें इसका आईसीटी स्किल का पार्ट होती हैं। यहाँ से मैं आपको बताता हूँ कि अपने स्कूल्स में मैंने कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स नॉर्मली इस्तेमाल किए, जिसमें एडोब रीडर, फोटोशॉप, गूगल क्रोम, MS ऑफिस, आज तो लगभग हर कोई इस्तेमाल कर रहा है, VLC मीडिया प्लेयर, वीडियो मीडिया प्लेयर, और सोशल मीडिया का इस्तेमाल आज कोई हर कोई कर रहा है, YouTube का इस्तेमाल कर रहा है। और इसी के साथ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो CIT NCERT की तरफ से जो डिफरेंट ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज बनाए गए हैं, उनका इस्तेमाल भी टीचिंग लर्निंग के लिए करना बहुत आवश्यक है। और आपको वो हर चीज़, वो हर कंटेंट वहाँ पर अवेलेबल मिलेगा जिसकी आपको रिक्वायरमेंट है, और वो सारे कंटेंट बहुत ही ऑथेंटिक होते हैं, जिनकी जो है ऑथेंटिसिटी पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है। तो आप किसी भी कंटेंट के लिए, वीडियो के लिए, किसी भी जो है मटेरियल के लिए, स्टडी मटेरियल के लिए, आप जो ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज हैं हम उनको फॉलो कर सकते हैं। ये स्काइप क्लासेस हैं जिनके बारे में मैं अभी बात कर रहा था, और जहाँ से एक्चुअल में मुझे आईसीटी का इस्तेमाल करना समझ में आया, जहाँ से मुझे वास्तव में ये पता चला कि किस तरह से आईसीटी के इस्तेमाल के साथ में हम अपने जो है जो टीचिंग लर्निंग है उसको कैसे हम इफेक्टिवली जो है ज़्यादा बच्चों के साथ उससे जुड़ सकते हैं, कैसे हम बच्चों को ज़्यादा अच्छे तरह से उससे समझा सकते हैं। तो
टीचिंग करने के लिए मैंने आईसीटी में सबसे पहले मैंने स्काइप को चुना कि स्काइप के थ्रू इस टाइप एक वीडियो कॉलिंग ऐप हम कह सकते हैं जिसके थ्रू हम क्लास पढ़ा सकते थे। जो डिफरेंट अलग अलग पार्ट मध्य प्रदेश के डिफरेंट जो है पार्ट्स में जो स्कूल्स थे सिचुएटेड उन तक हम ऑनलाइन माध्यम से पहुँच सकते थे। तो ये एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा। और इसमें जो हमारा विद्यालय था वो बेसिकली एक ग्रामीण परिवेश में लोकेटेड था जहाँ पर इंटरनेट की सुविधा उतनी अच्छी नहीं थी। तो उसके लिए एक नया विद्यालय केंद्रीय विद्यालय विदिशा को हमने चुना और विदिशा के साथ हमने टाई अप करके वहाँ से कनेक्टिविटी चेक की और जो डिफरेंट स्कूल्स थे उन स्कूल्स को हमने वहाँ से कनेक्ट करके ट्रायल लिया। और ट्रायल सक्सेस होने के बाद फिर हमने स्टार्ट किया उसका लाइव स्ट्रीमिंग, जिसमें इक्विपमेंट्स जो रिक्वायर्ड हैं ये सारी चीज़ें जो आप देख सकते हैं ये सारी इक्विपमेंट्स कहीं ना कहीं आईसीटी इनपुट आउटपुट के जो है जो इनपुट्स हैं उनके पार्ट हैं। दो फेज में हमने इन क्लासेस को रन किया। एक फेज में पहले हमने कुछ दिनों तक इन क्लासेस को रन किया, 2 घंटे पर डे के हिसाब से ये क्लासेस हम रन करते थे। उसके बाद फिर कुछ दिन का गैप दिया गया। कुछ दिन के गैप के बाद पुनः इस प्रोसेस को हमने जो है वो स्टार्ट किया और इस तरीके से करते हुए हम बच्चों तक पहुंचे। अब इसमें नॉर्मली जो है जो टीचिंग थी, टीचिंग के बाद जरूरी हो जाता था हमारे लिए कि हम ये भी देखें कि किस तरीके से हम बच्चों को तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि डिलीवर करना कंटेंट को पढ़ा देना इम्पोर्टेंट नहीं होता है, बल्कि कंटेंट को पढ़ाने के साथ साथ उस कंटेंट का फीडबैक भी बहुत जो है ज़्यादा जरूरी होता है कि आपने जो बच्चे को पढ़ाया है वो बच्चा समझ पा रहा है कि नहीं समझ पा रहा है, बच्चा पढ़ पा रहा है या नहीं पढ़ पा रहा है, उससे उसको कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। तो जाहिर सी बात है कि जब हम एक जगह पर बैठे हुए हैं और बच्चे हमारे पूरे मध्य प्रदेश में अलग अलग स्थानों पर हैं तो कैसे उन तक पहुंचा जाए, उसमें भी आईसीटी ने हमारी बड़ी हेल्प की। और जैसा कि आपको पता है कि आजकल सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है वो हर कोई कर रहा है, तो सोशल मीडिया को मैंने इसके लिए एक मींस बनाया पहुंचने के लिए। चूंकि मैं इकोनॉमिक्स टीचर हूं और मेरी ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं अपने सब्जेक्ट का टेक केयर करूं, मैं अपने सब्जेक्ट के लिए जिन भी बच्चों को मेरी रिक्वायरमेंट है उन बच्चों तक मैं पहुंच सकूं, तो इसके लिए मैंने आईसीटी से अच्छा कोई साधन जो है वो मुझे समझ में नहीं आया। और मैंने फिर फेसबुक पेज बनाया, यूट्यूब चैनल मेरा पहले से ही था, उन यूट्यूब चैनल्स पर वीडियोस अपलोड करनी शुरू की, बच्चों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ा। व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ने के बाद जो है ये फेसबुक पेज है जिस फेसबुक पेज पर जो डिफरेंट कंटेंट्स हैं उन कंटेंट्स को अपलोड करते रहते हैं टाइम टू टाइम। यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब चैनल के पर जो जो भी सेशन हमारे जो भी क्लासेस हमारी रन करती थी उन क्लासेस को हम फिर YouTube पर अपलोड कर देते थे। वो इसलिए होता था क्योंकि कई बार ऐसा होता था कि कई बच्चे क्लासेस किसी वजह से कोई टेक्निकल ग्लिच की वजह से नहीं अटेंड कर पा रहे हैं, तो वो सेम क्लासेस उन वीडियोस को बच्चा बाद में आफ्टर क्लास जो है उसको देख सकता है और उससे अपनी जो है वो जो भी उसका क्लासेस छूटी हुई है उन क्लासेस को बच्चा अटेंड कर सकता है, बच्चा उन क्लासेस से फिर जो है मदद ले सकता है। इसके बाद YouTube चैनल के साथ साथ में जो डिफरेंट वीडियोस थे इनको हमने डाला, फिर एक ब्लॉग भी हमने बनाया और ब्लॉग बनाने के बाद ब्लॉग पर भी जो है जो डिफरेंट कंटेंट थे उन कंटेंट्स को हमने अपलोड करना शुरू किया ताकि ब्लॉग के माध्यम से भी बच्चे जुड़ सकें। कोशिश ये थी हमारी कि जो भी बच्चे हैं हमारे साथ वो बच्चे ब्लॉग के माध्यम से या जो है YouTube के माध्यम से या सोशल मीडिया के माध्यम से व्हाट्सएप मैसेंजर इसके माध्यम से बच्चे हमारे साथ जुड़ सकें और जिससे बच्चों को हम जो कंटेंट है उन कंटेंट को हम वहाँ तक पहुँचा सकें। इसी के साथ हमने ऑडियोज़ भी डेवलप की बच्चों के लिए। ऑडियोज़ का काम बेसिकली ये होता था कि जो बच्चा अगर कोई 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 क्वेश्चन कुछ क्वेरी कुछ पूछ रहा है और उसको नहीं समझ में आ रहा है तो हम उसको ऑडियो क्लिप्स दे देते थे जिससे कि वो बच्चा उन ऑडियो क्लिप्स को सुन करके डिटेल्ड में, क्योंकि फ़ोन पर ये पॉसिबल नहीं होता था, मैसेज में पॉसिबल नहीं होता था कि हम उसको 40 मिनट की क्लास डिटेल में फिर से बताएं, तो वो ऑडियो क्लिप्स होती थी जिनको कि बच्चा सुन करके अपनी जानकारी जो है जो भी उसकी क्वेरीज हैं उनको पूरी कर सकता था। वीडियोस डेवलप की गई और ये कुछ सेशंस हैं जो लाइव स्ट्रीमिंग हुई थी डिफरेंट स्कूल्स में, OFETRC, शहडोल, विदिशा, गुना, धार, देवास, और ये किस तरीके से ये जो है जो हमारी वीडियोस थी ये जो लाइव स्ट्रीम होती थी उनको आप देख सकते हैं।
किसी कारणवश हम इस वीडियो की ऑडियो नहीं सुन पा रहे, यदि आप माइक्रोफोन के साथ इसे कनेक्ट करेंगे तो बेहतर ढंग से हमारे बच्चे एवं विद्यार्थी से समझ पाएंगे। ऑडियो नहीं कनेक्ट हो पा रही मैम। नहीं सर, सर आप वीडियो के साथ एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। जी जी, ये बेसिकली जो हमारे सेशंस होते थे ऑनलाइन क्लासेस की, आप देख सकते हैं स्काइप क्लासेस इकोनॉमिक्स हैं, तो ये जिस तरीके से हम पढ़ा रहे होते थे और सामने से कैमरे के थ्रू ये जो है वो हमारा ट्रांसमिट होता था जो जो है डिफरेंट स्कूल्स में, तो इस तरीके से जो भी सेशंस जो है वो हम कंडक्ट करते थे उन सेशंस को हम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से सेशंस यहाँ पर लाइव जो है वहाँ पर जाते थे, लाइव यहाँ पर बच्चे जो है डिफरेंट स्कूल्स में बच्चे बैठ करके ये देख सकते हैं इस तरीके से सेशंस ट्रांसमिट होते थे और अलग अलग स्कूल्स में बच्चे वहाँ पर बैठ के देखते थे। और इसमें सबसे अच्छी बात ये होती थी कि जो भी बच्चे हैं वो बच्चे आराम से, बहुत आराम से चीज़ों को समझ सकते थे, उनकी अगर कोई क्वेरीज होती तो वो क्वेरीज भी हमसे पूछ सकते थे, वो बच्चे हमारी क्वेरीज, अगर उनको कोई क्वेरी हो रही है, कुछ पढ़ा रहा हूँ नहीं समझ में आ रहा है, तो दे कैन ड्रॉप देयर क्वेरीज इन मैसेज बॉक्स। तो इस तरीके से करके हम लोगों ने जो है कंडक्ट किया, सेशंस कंडक्ट किए। जी सर। ओके, ये आप देख सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, और इसका भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से जो है हम बच्चों के साथ जुड़े रहते थे। तो ये सारा बेसिकली आईसीटी का ही पार्ट है, उसको सोचा, और ज़्यादा आसान ये होता है कि आप उस आईसीटी के माध्यम से बच्चों तक पहुंचने की कोशिश करें, जो आईसीटी बच्चा ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज कर सकता है। आप अगर कोई ऐसा मीन्स यूज़ करते हैं जो बच्चों के लिए फैमिलियर नहीं है, जो बच्चे जिसका इस्तेमाल आसानी से नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पर आपके लिए ये प्रॉब्लम होगी कि आप बच्चों को उतना, जो बच्चों की जो लर्निंग है उसको उतनी अच्छी तरीके से इन्हांस नहीं कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप ग्रुप, व्हाट्सएप नॉर्मली हर बच्चा यूज़ करता है, तो हम व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से बच्चों के साथ जुड़ते थे। मैसेंजर, फेसबुक मैसेंजर के माध्यम से हम बच्चों के साथ जुड़ते थे, बच्चे उस पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते थे। और उसका इम्पैक्ट अगर आप देखेंगे रिजल्ट पे, तो जो हमारा रिजल्ट था अगर हम कंपेयर करें 15-16 और 16-17 को, तो आप देख सकते हैं कि बहुत ड्रास्टिक चेंज आया था जो रिजल्ट था हमारा, उस रिजल्ट में भी लगभग 3% का इम्प्रूवमेंट था, और साथ ही साथ लगभग 8% का इम्प्रूवमेंट जो है वो परफॉर्मेंस इंडेक्स में था हमारा, जो क्वालिटी रिजल्ट है, जो रिजल्ट की क्वालिटी उसमें इम्प्रूवमेंट था। तो कुल मिलाकर के इस तरीके से हमने आईसीटी के इस्तेमाल से, आईसीटी का यूज़ करके, एक जगह पर बैठ करके, एक स्कूल में बैठ करके लगभग 15-17 स्कूल्स के बच्चों को हमने जो उनकी जो क्वेरीज थी उनको पूरी की, उनकी जो ज़रूरतें थी उनको समझा, और उन बच्चों का आईसीटी के माध्यम से फ़ायदा हुआ। अब अगर आईसीटी नहीं होता तो शायद जितनी अच्छी तरीके से उन बच्चों के साथ हम जुड़ पाए, शायद जितनी अच्छी तरीके से उन बच्चों को हमने कंटेंट डिलीवरी की, शायद जितनी अच्छी तरीके से हमने उन बच्चों को जो कंटेंट था, जो सब्जेक्ट था, जो सिलेबस था उसको कम्प्लीट कराया, वो पॉसिबल नहीं हो पाता, क्योंकि 2 दिन में जा करके आप पूरे सिलेबस को कम्प्लीट नहीं करा सकते, और अगर आप करा भी रहे हैं तो बच्चा उसमें से बहुत सारी चीज़ें जो है वो समझ नहीं पाएगा। बहुत सारी डिफिकल्टीज भी होती हैं, डेफिनेटली आईसीटी है ऑनलाइन माध्यम में, तो डेफिनेटली इसमें जो है तमाम सारी परेशानियां भी होती हैं, तमाम सारी डिफिकल्टी होती है। अभी ये सेशन चल रहा है, अभी लाइट का इश्यू हो गया, तो इस तरीके की छोटी छोटी चीज़ें भी उसके साथ जो है वो जुड़ी होती है। बट अगर किसी चीज़ में हमें 95% 98% फ़ायदा मिल रहा है और 2% का कहीं कोई ग्लिच हो रहा है, तो आई थिंक उसे यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम आईसीटी की कॉस्ट इफेक्टिवनेस की बात करें कि अगर आप आईसीटी का इस्तेमाल कर सकते हैं तो उससे आपके जो जो आपकी कॉस्ट है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि एक अकेला टीचर अगर 17 स्कूल्स में जाता है, अलग अलग जगह पर जाता है, तो ट्रैवलिंग का एक्सपेंसेस, स्टे का एक्सपेंसेस, ये सारी चीज़ें जो डिफरेंट एक्सपेंडिचर्स होते हैं, और प्लस टीचर्स का जो है जो मेंटल एग्जर्शन और फिजिकल जो एग्जर्शन होता है, इन सारी चीज़ों से जो है आईसीटी ने हमको बचाया और हम बड़े अच्छे तरीके से सभी बच्चों के साथ जुड़ पाए। ये कुछ सजेशंस और रिमार्क्स बच्चों के थे जो हम लोगों को मिले। इसके साथ में गूगल क्लासरूम में भी हम बच्चों के साथ जुड़े, क्योंकि बहुत सारे मीन्स अवेलेबल हैं, और आप, मुझे ये लगता है कि बीइंग अ टीचर
अगर आपको बच्चे तक पहुंचना है तो आपके पास इतने संसाधन हैं, इतने रास्ते आपके पास हैं कि आप ये नहीं कह सकते कि हम बच्चे को कनेक्ट नहीं कर पा रहे। बच्चा जिस माध्यम से सीखना चाहे, बच्चा यूट्यूब से सीखना चाहे हम वहाँ पहुँचेंगे, बच्चा फेसबुक पर मैसेंजर से सीखना चाहे हम वहाँ पहुँचेंगे, बच्चा गूगल क्लासरूम से सीखना चाहता है तो हम वहाँ पहुँचेंगे। तो इस तरीके से लगभग सब जगह पहुँचने की कोशिश की गई। कुछ मेरे कुछ सेशंस मध्य प्रदेश डीडी नेशनल से भी प्रसारित किए गए जिसमें बच्चे हमारे साथ जुड़े, और इसके साथ कुछ आईसीटी का यूज करके कुछ एप्लीकेशंस भी मैंने ड्राफ्ट किए, कुछ बनाए जो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल थे, उन एप्लीकेशंस के थ्रू भी बच्चों तक पहुंचने की कोशिश की गई जिसमें बहुत सारी चीज़ें थी। ये बच्चों के कुछ फीडबैक्स हैं जो आईसीटी से रिलेटेड चीज़ें थी उनके लिए आया था। अब इसके बाद ये तो वो आईसीटी का यूज़ था जो मैंने अपने सब्जेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए किया, अपने क्लासरूम में दूसरे बच्चों के साथ अपने सब्जेक्ट को लेकर के जुड़ने के लिए किया। अब हम बात करते हैं उस आईसीटी की कि जब हम आईसीटी खुद जानते हैं और खुद जानने के साथ साथ में ना केवल अपने इस्तेमाल के लिए उसको रखते हैं बल्कि कोशिश ये करते हैं कि उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रसार प्रसार हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसका इस्तेमाल करें, उसका यूज़ करें, तो उस दिशा में भी आप देखेंगे कि ये राजस्थान शिक्षा विभाग के द्वारा एक टीचर्स के साथ मेरा सेशन हुआ जिसमें मैंने ये डिस्कस किया कि ब्लॉग्स कैसे बनाते हैं, इनोवेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन के लिए कैसे काम करते हैं, टीचर्स के साथ ट्रेनिंग हुई। ये जब पैंडमिक स्टार्ट हुआ, जब आपका 2020 से कोरोना काल आया, तो कोरोना में आप सब लोगों को पता है कि स्कूल्स बंद हो गए, क्लासेस बंद हो गई, फिजिकल जो है वो मेल मुलाकातें बंद हो गई। तो अब वहाँ पर जो है सबसे बड़ी समस्या ये थी कि हम बच्चों को जो है वो किस तरह से बच्चों तक हम पहुँचें, किस तरह से हम बच्चों को कनेक्ट करके रखें, क्योंकि पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी होती है। तो उसके लिए फिर से आईसीटी का सहारा लिया गया, और जस्ट आफ्टर पैंडमिक आई स्टार्टेड क्लासेज ऑन यूट्यूब लाइव के थ्रू मैंने क्लासेज जो है वो स्टार्ट की, और YouTube लाइव पर क्लासेस मैंने शुरू की। हर रोज जो है बच्चों के साथ YouTube लाइव पर जुड़ करके क्लासेस पढ़ाता, तो निश्चित रूप से ICT की वजह से ही मैं बच्चों के साथ वहां तक जुड़ पाया। इसके साथ ही एक जो और मैंने मेजर लेवल पे जो एक काम किया ICT का, जिसको मैं मानता हूं कि ये एक बड़ा काम था जो सबके ज़रूरत का था, वो ये था कि मैंने डिफरेंट स्कूल्स के टीचर्स को लेकर के, डिफरेंट जो ICT अवार्डीज थे उनको लेकर के हमने एक 10 डेज का सेमिनार कंडक्ट कराया जिसमें डिफरेंट स्टेट्स के ICT अवार्डीज हमारे साथ जुड़े, और उन ICT अवार्डीज ने हमारे साथ जो है वो सेशंस को कंडक्ट कराया। मैं उसकी कुछ वीडियोस आपके साथ साझा करना चाहूँगा। ये सेशन है, ऑडियो इज़ ऑडिबल? सर, इट्स स्टिल नॉट ऑडिबल टू अस। ओके, लेट मी एक्सप्लेन इट। यस। ओके, सो ये सेशन था जिसमें हमने 10 डेज के लिए वेबिनार कंडक्ट कराया था। आप इसमें साइड में जो नेशनल ICT वेबिनार का ये जो प्लेलिस्ट है आप इसको देख सकते हैं। इसमें साइबर सिक्योरिटी पर गूगल फॉर्म्स को कैसे यूज़ किया जाए, अल्गोदू, एनिमेशन, फ्री माइंड, वैकलेट, इस तरीके से जो डिफरेंट हमारे जो है वो ICT टूल्स हैं उनको किस तरह से इस्तेमाल किया जाए, ये डिफरेंट ICT अवार्डीज का हमारा जो ग्रुप है उसने कंडक्ट कराया था। 10 डेज का एक सेमिनार था ये, जिसमें ये सेशन है गूगल फॉर्म्स कैसे बनाया जाए। इसके अलावा अगर आप दूसरे सेशन की बात करें तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर कि ये सेशन था रिलेटेड विद द अल्गोदू, कि ये कैसे आप जो है अल्गोदू जो है एक बहुत अच्छा फिजिक्स के लिए बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं आप, उसको अल्गोदू को कैसे आप जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, इस पर जो है चर्चा हुई थी। तो इस तरीके से बड़े पैमाने पर हमने जो है वो वेबिनार्स आयोजित किए। इन सब के साथ में अगर हम बात करें वेबिनार्स की तो मेंटल, जैसा कि ये ड्यूरिंग कोरोना पीरियड
मनोदर्पण स्टार्ट किया गया बच्चों के मेंटल वेलबींग के लिए, तो उससे रिलेटेड भी जो कुछ काउंसलर्स थे, प्रैक्टिसिंग काउंसलर्स थे, उनके साथ जुड़ करके हमने प्रैक्टिसिंग काउंसलर के साथ जुड़ करके कुछ जो है वो सेशंस कंडक्ट किए, जिससे जिसमें टाइम मैनेजमेंट, स्ट्रेस मैनेजमेंट और यूज ऑफ रिसोर्सेज, NORER का यूज कैसे करें, ये डिफरेंट टॉपिक्स थे जिन पर हमने बात की। और उसमें बड़ी संख्या में लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, क्योंकि ये पहली बार ऐसा था कि ICT का इस्तेमाल इतने बड़े लेवल पे हर कोई कर रहा था। जब पैंडेमिक आया तो हर कोई हर किसी के लिए मजबूरी होगी, पहले ये एक चॉइस थी, पहले ICT का यूज करना क्लासरूम के लिए, टीचिंग के लिए, मीटिंग्स के लिए एक चॉइस था। बट पैंडेमिक के बाद ये चॉइस नहीं रह गया, ये कंपल्सन हो गया और हर किसी को ये सीखने की जरूरत पड़ी। और जब ये सीखने की जरूरत पड़ी तो निश्चित रूप से एक ICT अवार्डी होने के नाते जो हमारे और भी जो साथी थे जो ICT अवार्डी थे, उनकी एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि अगर हम में कोई जानकारी है तो हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उस जानकारी को पहुँचाएँ। और इसी दिशा में हम लोगों ने प्रयास किया कि हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा टीचर्स तक इस चीज़ को ले करके पहुँचें। अब इसके बाद फिर अगर मैं बात करूँ आपसे सेशंस में, तो इसके साथ एक मैंने एक चैनल स्टार्ट किया वन मार्क सोल्यूशन के नाम से। और वन मार्क सोल्यूशन एक चैनल था जहाँ पर हम टीचर्स को कनेक्ट करते थे ऑल इंडिया से। और जैसा कि ये देखा गया था कि CBSE धीरे धीरे से जब पैंडेमिक का टाइम आया तो पहले से ये आइडिया था कि CBSE ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ जा सकता है। तो वहाँ पर हम लोगों ने ये प्रयास किया कि जो डिफरेंट टीचर्स हैं पूरे इंडिया से अलग अलग सब्जेक्ट के, उनको कनेक्ट किया जाए और वो टीचर्स एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपने सब्जेक्ट को, अपने जो है जो सब्जेक्ट है उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको वो डिस्कस करें। इसका आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एजुकेशन पॉलिसी पर भी डिस्कशन हुआ, ये केमिस्ट्री के जो है क्लास 10th की केमिस्ट्री पर सेशन डिस्कस हुआ, ये क्लास 12th का जो NCERT इकोनॉमिक्स एंड नेशनल इनकम उसके सेशन रीजन के क्वेश्चंस डिस्कस हुए। और ये डिफरेंट आप देख सकते हैं कि डिफरेंट टीचर्स हैं जो इंडिया के डिफरेंट पार्ट से डिफरेंट सब्जेक्ट के लिए हमारे साथ जुड़े। मैं इन सभी शिक्षकों का भी धन्यवाद करता हूँ कि जिन्होंने पैंडेमिक के टाइम पर बहुत अच्छी तरीके से अपना समय निकालकर बच्चों के लिए कुछ यूजफुल कंटेंट हम लोगों ने प्रिपेयर किया। लगभग 400+ वीडियोस हमने इसमें रिकॉर्ड की थी पैंडेमिक के टाइम पर, जो डिफरेंट सेशन थे जिसमें हमारे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़ते थे, जिसमें फिजिकल एजुकेशन, बिजनेस स्टडीज, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, फिजिकल एजुकेशन, इसके अलावा लोअर क्लासेस में भी साइंस, सोशल साइंस, मैथमेटिक्स, इस तरीके से इंग्लिश के सेशंस भी हमने यहाँ पर कंडक्ट किए, एसएसएल रीजन के सेशंस कंडक्ट किए। तो इस तरीके से बहुत सारे सेशंस हमने इसके माध्यम से यहाँ पर कंडक्ट किए। अगर हम इसमें बात करें, मैं कुछ वीडियोज आपको उन सेशंस के भी शो करना चाहता हूँ। जी हाँ दर्शकों, आप हमारा यह खास सत्र देख रहे हैं जिसमें हम बातचीत कर रहे हैं द जर्नी ऑफ नेशनल ICT अवार्डी टीचर्स। एंड एज आई मेंशन्ड इन द बिगनिंग दैट दे आर रिसोर्स पर्सन्स ऑफ द नेशन हु हैव इमेंसली कंट्रीब्यूटेड इन द प्रोसेस ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग बाय कमिंग अप विद द वेरियस इंटरवेंशंस टू मेक दिस प्रोसेस रियली कंड्यूसिव एंड ईजी फॉर द स्टूडेंट्स एंड ऑल्सो फॉर अदर टीचर्स एज वेल हु हैव बीन डिलीवरिंग continuous content in their classrooms in a more impactful and effective manner. In today's conversation we have with us Dr. Asad Ahmed sir. So sir, are you sharing the video with us? Yes ma'am, I'm sharing the video. Just wait a minute. Sir, we'll also request you to please unmute the video. Sure. And viewers in the program, if you have any of the queries, you know the different mediums through which you can reach out to us. So let's watch the video. Yes sir, we'll also request you to please explain it simultaneously because we are not receiving the audio. Sure. Actually this session was related to class 10th science.
एंड मैडम रूपा सिद्धू फ्रॉम केंद्रीय विद्यालय वास्को डिगामा इज कनेक्टेड विद अस एंड ही इज एक्सप्लेनिंग द कंटेंट. लाइक इसमें हम क्या करते थे कि एक वन मार्क की जो क्वेश्चंस हैं डिफरेंट टाइप के डिफरेंट फॉर्मेट के उनको हम लेते थे और उन क्वेश्चंस को हम यहाँ पर विद एक्सप्लेनेशन डिस्कस करते थे. तो ये मैडम सिद्धू हैं जिन्होंने क्लास टेंथ का साइंस का सेशन डिस्कस किया. और इसी तरीके से हमारे पास बहुत सारे सेशंस हैं. मैडम सनीता हैं, शी इज फ्रॉम साउथ इंडिया एंड शी इज डिस्कसिंग फिजिक्स ऑफ क्लास 10. यू कैन सी केस स्टडीज फ्रॉम फिजिक्स क्लास 10 साइंस. और इसी तरीके से अगर हम देखेंगे तो और बहुत सारे सेशंस हमने कंडक्ट किए. आप यहाँ पर प्लेलिस्ट देख सकते हैं जिस जो हमारे शिक्षक हैं जो साथी हैं वो बाद में भी इसको रेफर कर सकते हैं, जिसमें बायोलॉजी क्लास 11th, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इवन क्लास 4th EVS, इसके साथ में आर्ट इंटीग्रेटेड लर्निंग के लिए जब बात हुई तो हमने कुछ सेशंस आर्ट इंटीग्रेटेड लर्निंग पर भी कंडक्ट कराए, कुछ सेशंस हमारे जो है सोशल साइंस के भी हुए, फिजिकल एजुकेशन के भी हुए. तो इस तरीके से बहुत सारे सेशंस हमने यहाँ पर लगभग मोर देन 400 वीडियोस के आसपास हमने सेशंस यहाँ पर कंडक्ट कराए थे जिसमें बहुत सारे टीचर्स हमारे साथ जुड़े थे. इसके साथ में अगर हम देखें तो यहाँ पर मैंने खुद से जो ICT का इस्तेमाल करके जो वीडियोस बनाई, अगर हम उनकी बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्लास 12th की लगभग जो हमारे जो 10 चैप्टर्स हैं उन 10 चैप्टर्स की सारी वीडियोस यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल हैं और इनका एक्सप्लेनेशन विद एक्सप्लेनेशन ये सारी वीडियोज जो है इसमें बहुत डिटेल्ड यहाँ पर प्रेजेंट की गई जिससे कि बच्चों को हेल्प मिल सके. और ये सारी लाइव क्लासेस होती थी बेसिकली. जो मैंने स्टार्ट में कहा था कि जब पैंडमिक स्टार्ट हुआ तो हमने लाइव क्लासेस स्टार्ट की, तो ये बेसिकली लाइव क्लासेस की वीडियोस हैं जिनमें हम कंटेंट को डिस्कस करते थे. इसी के साथ अगर हम बात करें माइक्रो इकोनॉमिक्स की भी हमारे पास पूरे एक सारे वीडियोज हमने यहाँ पर कंटेंट तैयार किया हुआ है. गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स जो होते हैं गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स को भी प्रमोट करते हैं करने की कोशिश करते हैं क्योंकि जो सरकार जो भी लॉन्च करती है लाइक अतुल्य गंगा गंगा क्विस्ट कंपटीशन आया, टाइड टर्नर चैलेंज आया, अभी अमृत भारत का महोत्सव चल रहा है और एक भारत श्रेष्ठ भारत चल रहा है. तो इस तरीके से जो गवर्नमेंट के जो भी प्रोग्राम्स आते हैं उन प्रोग्राम्स को भी हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकें. और ब्लॉग भी हमने अपना डेवलप किया हुआ है. इन सब के साथ में एक और जो ICT का इस्तेमाल करके मैंने जो कुछ प्रिपेयर किया वो है रिवीजन हैंडबुक. ये बहुत इम्पॉर्टेंट एक काम था मेरा जिसको ऑल इंडिया लेवल पर रिकॉग्नाइज किया गया और लगभग सभी तक ये चीज़ें पहुंची. इसमें जो इसका खास है वो ये है कि इसमें पूरे कंटेंट को जो आपकी बुक है माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स की इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की उस पूरी बुक के एक एक चैप्टर को एक एक पेज में कंपाइल किया गया. लाइक जैसे ये चैप्टर नंबर 1 है इसको एक पेज में कंपाइल किया गया है, चैप्टर 2 है इसको एक पेज में कंपाइल किया गया है. तो इस तरीके से ये टोटल माइक्रो इकोनॉमिक्स और टोटल मैक्रो इकोनॉमिक्स को हमने 12 पेजेस में कंपाइल किया है. 12 × 12 = 12 यानी 24 पेजेस में ये हमारी पूरी जो है जो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है माइक्रो मैक्रो है और ये इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है जो टोटल 38 पेजेस में कंपाइल की गई है. तो ये बेसिकली जो बनाया गया इसमें भी ICT का ही इस्तेमाल किया हमने, कंप्यूटर का इस्तेमाल किया इसमें, हमने सारे जो है जो ग्राफिक्स होते हैं उनका इस्तेमाल किया. तो इस तरीके से ICT के इस्तेमाल से हम ये बना पाए जिससे कि बच्चा कम समय में उसको कम कंटेंट दिखता है कि एक पेज पर सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और वो उसका इस्तेमाल कर सकता है. तो इस तरीके से कहीं ना कहीं ICT के इस्तेमाल करने से हमारा जो है जो हमारी जो टीचिंग लर्निंग है उसमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ. बच्चों के जो है जो लर्निंग है उसमें बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ. अब इसके साथ साथ में NCERT से जो भी सेशंस होते रहते हैं, NCERT के जो भी सेशंस होते हैं उनमें हम पार्टिसिपेट करते हैं, लगातार कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करते हैं. NCERT का 120 आवर्स का एक इंट्रोडक्शन कोर्स था, हमने उसको भी कंप्लीट किया. कुछ कॉमनवेल्थ के हमने कुछ ICT से रिलेटेड कोर्सेज कंप्लीट किए.
और टाइम टू टाइम आईसीटी की तरफ से जो डिफरेंट काम दिए जाते हैं, जो डिफरेंट आईसीटी के इनिशिएटिव्स होते हैं, हमने उनको भी डिस्कस किया। ये कुछ वर्कशॉप्स हैं जिनकी यहाँ मेंशन किया गया है। और आईसीटी के इस्तेमाल के साथ ही, जब हमने आईसीटी का इस्तेमाल किया और 2017 में हमने स्काइप के थ्रू क्लासेस दी, तो उसको केंद्रीय विद्यालय संगठन ने रिकॉग्नाइज किया और नेशनल इनोवेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन अवार्ड 2017 मुझे जो है नवाजा गया। और उसके बाद अगर मैं अपने अचीवमेंट्स की बात करूं तो निश्चित रूप से आईसीटी में काम देखते हुए एज अ टीचर मैंने स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में आईसीटी का जो उपयोग किया उसको रिकॉग्नाइज करते हुए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2017 के लिए नेशनल आईसीटी अवार्ड पर स्कूल टीचर से मुझे सम्मानित किया। केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा आईसीटी इनोवेशन अवार्ड 2017 और 19 दो बार मुझे सम्मानित किया गया, साथ ही नेशनल इंसेंटिव अवार्ड केंद्रीय विद्यालय संगठन से सम्मानित किया। और इसके साथ आप देख सकते हैं कि बहुत सारी अन्य संस्थाओं के द्वारा भी जो है समय समय पर हमारे काम को रिकॉग्नाइज करते हुए जो है वो हमको सम्मानित किया गया है। और ये मेरी आईसीटी जर्नी थी। और अभी भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आईसीटी के साथ जो कुछ भी नया सीख सकूँ, जो कुछ भी कर सकता हूँ, जो कुछ भी नई चीज़ें आती हैं, जो नए आईसीटी टूल्स आते हैं, उनको सीखने की कोशिश करता हूँ। कोशिश है कि भविष्य में भी इस तरीके का कोई एक प्लेटफॉर्म तैयार किया जाए जहाँ बच्चे को उसकी ज़रूरत का जो हर कंटेंट है वो मिल जाए। क्योंकि मैंने ये ऑब्जर्व किया कि जब बच्चा इंटरनेट पर कोई चीज़ सर्च करने के लिए जाता है और वो उस पर टाइप करता है तो उसके सामने बहुत लंबी लिस्ट आ जाती है और बच्चा उसमें सर्च करते हुए एक तरीके से आप कह सकते हैं कि खो जाता है कि हम वो आया था कुछ ढूंढने के लिए और वो उसको भूल जाता है और बाकी बाकी चीज़ें वो देखने रहता है। तो मेरा टारगेट ये है कि आने वाले टाइम में एक ऐसा प्लेटफॉर्म हम डेवलप कर सकें जिस प्लेटफॉर्म के माध्यम से बच्चे को हम केवल वही कंटेंट दे सकें जो उसके लिए जो है वो रिक्वायर्ड है। तो कहीं ना कहीं अगर हम आईसीटी की बात करें कि आईसीटी क्या हेल्प कर सकता है, आपने देखा कि किस तरीके से आईसीटी का इस्तेमाल करके मैंने जो डिफरेंट काम उनको किया है, बट अगर अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से आईसीटी जो है वो हमारी टीचिंग लर्निंग को हेल्प करता है, तो आईसीटी के माध्यम से जो क्वेश्चन पेपर हम बनाते हैं हाथ से जिसमें टाइम लगता है, इजी वे में कन्वर्ट कर सकते हैं, आप इजी वे में टाइप कर सकते हैं, उसको बना सकते हैं और एक बार आपने बना लिया तो वो आपके पास कंटेंट सेव है, आप बाद में उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आईसीटी के थ्रू आप लेसन प्लान क्रिएट कर सकते हैं। आपको पता है कि विदाउट प्लानिंग आप क्लासेस में नहीं जा सकते हैं, आपको लेसन प्लानिंग कंपल्सरली करनी पड़ती है। डिफरेंट तरीके के हम प्लान्स बनाते हैं तो उन प्लान्स के लिए भी आप एक बार आईसीटी का इस्तेमाल करके आप एक बार उनको प्लान्स को भी क्रिएट कर सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से प्लान्स को क्रिएट किया जा सकता है, प्रेजेंटेशन बनाया जा सकता है जिनको आप क्लासेज में इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार हमारे साथी पूछते हैं कि भाई ठीक है आपने स्काइप क्लासेस का इस्तेमाल कर लिया, बट आईसीटी का इस्तेमाल हम नॉर्मल नॉर्मल वे में कैसे क्लासेज में करें। तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ, उनको जस्ट उनको ये करना चाहिए कि भाई आईसीटी का मतलब ये है कि आप अगर यूट्यूब पर कोई वीडियो अवेलेबल है जो वीडियो आपके लिए काम कर सकती है, जैसे मान लीजिए कि मैं इंडियन इकोनॉमी ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस पढ़ा रहा हूँ और मुझे पता है कि 2 बीघा जमीन या मदर इंडिया जैसी मूवीज जो है वो कॉलोनियल पीरियड की जो कंडीशंस थी इंडियन टेनेंट्स की, उनको शो कर सकता है। हम उस क्लिपिंग को बच्चों को शो कर सकते हैं, इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ आईसीटी। तो इस तरीके से हम आईसीटी का इस्तेमाल जो है करके अपने टीचिंग लर्निंग को इजी कर सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं। और निश्चित रूप से बच्चे जब कोई चीज देखते हैं, यानी ऑडियो विजुअल, इसीलिए ऑडियो विजुअल पर इंफेसिस किया जा रहा है कि बच्चा जब कोई चीज देखता भी है, कोई चीज सुनता भी है और साथ में टीचर्स उसको एक्सप्लेन करता है, तो वो बच्चे के दिमाग में ज्यादा अच्छी तरह से बस जाती है और बच्चा ज्यादा अच्छी तरह से लर्न कर सकता है। इसीलिए आईसीटी के इस्तेमाल से जो लर्निंग है उसको इनहेंस किया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, इस पर कोई भी प्रश्न चिन्ह नहीं है। तो मेरा बस इतना ही कहना है कि हमारे जो भी साथी हैं, जो भी हमारे शिक्षक साथी हैं, वो आईसीटी का इस्तेमाल करने की कोशिश करें
उनको खुद ये लगेगा कि उनकी जो क्लासरूम टीचिंग है उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुआ है, बच्चों की जो लर्निंग है उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुआ है। एक बार पुनः मैं CIIT NCERT का हृदय से धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने इतने भारत के राष्ट्रीय स्तर के इस अवार्ड के लिए मुझे चुना, मुझे सम्मानित किया और आज मुझे ये मौका दिया कि मैं अपनी उस जर्नी को सभी के साथ जो है वो शेयर कर सकता हूँ। थैंक यू सो मच जी सर। एक बार आपका सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहेंगे इतनी महत्वपूर्ण जानकारी जो आपने अपने अनुभवों से जुड़ी हुई, अपने सफ़र से जुड़ी हुई ये एक्सपीरियंसेस हमारे साथ साझा किए। अभी सर हमारे पास इस सत्र में 5 से 10 मिनट का समय शेष है और आपके लिए कुछ प्रश्न हैं हमारे, यदि आप इजाज़त दे तो। तो जब भी सर हम किसी डेस्टिनेशन की बात करते हैं तो उसके साथ उसकी जर्नी भी चलती है और ऐसा होता है कि हमारे सफ़र में बहुत सी चीज़ें अच्छी भी होती हैं, कई अवसर भी हमें मिलते हैं पर साथ ही कई चुनौतियों का भी हमें सामना करना पड़ता है। तो आपकी जो जर्नी ऑफ नेशनल ICT अवॉर्डी टीचर हैं इसमें किस प्रकार के चैलेंजेस को आपको फेस करना पड़ा, कौन सी बाधाएं आपके सामने आई, यदि ऐसा कोई एनेक्डॉट कोई भी एक छोटा सा किस्सा आप हमारे साथ साझा करना चाहें। जी मैम बिल्कुल। देखिए अगर हम इन जनरल बात करें तो लोगों के दिमाग में ICT का मतलब केवल और केवल पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तक सीमित है। अगर हम मेजॉरिटी की बात करें तो उनको ये लगता है कि ICT इस्तेमाल का मतलब है कि आप एक पावर पॉइंट बना लीजिए, क्लास में ले जाकर के उसको प्रोजेक्टर पर लगा दीजिए और बच्चे को एक्सप्लेन कर दीजिए, जबकि एक्चुअल में ICT ये है नहीं। तो अगर आप ICT की बात करें तो आपको अपने आप को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, आपको एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि ICT में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, हम कौन कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करके अपनी लर्निंग को इन्हेंस कर सकते हैं, अपनी लर्निंग को हम अच्छा कर सकते हैं। अगर हम डिफ़िकल्टीज की बात करें तो निश्चित रूप से सारी सुविधाएं सभी जगह उपलब्ध नहीं होती हैं। जैसे जो बड़ी जगह पर स्कूल है, बड़े प्लेसेस पर स्कूल है, अच्छे लाइक मैं तो केंद्रीय विद्यालय में हूँ, मैं तो ये मुझे इस बात का जो है वो गर्व है और मैं धन्यवाद भी अदा करता हूँ केंद्रीय विद्यालय संगठन का कि हमें केंद्रीय विद्यालय संगठन में लगभग सभी चीज़ें अवेलेबल मिलती हैं। बट फिर भी लाइक आई वॉज पोस्टेड इन केंद्रीय विद्यालय मुंगावली, वॉज लोकेटेड इन अ वेरी इंटीरियर प्लेस, तो वहाँ पर कई बार इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होती थी। कई बार इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होने की वजह से बच्चे हमारे साथ कनेक्ट नहीं हो पाते थे। लाइक ऐसे बहुत सारे स्कूल्स इंडिया में हैं जहाँ पर कनेक्टिविटी नहीं है, जहाँ पर पावर पॉइंट जो है वो प्रोजेक्टर नहीं है, जहाँ पर हमारे पास स्मार्ट बोर्ड्स नहीं है। तो ऐसी जगहों पर किस तरह से ICT का प्रयोग किया जाए ये एक बड़ा चैलेंज होता है। तो इसके लिए भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी बहुत सारे रास्ते निकाले हैं, बहुत सारे चीप इक्विपमेंट्स जो है उन्होंने लॉन्च किए हैं जिसका इस्तेमाल करके आप बच्चों तक पहुंच सकते हैं। हमारे जो शिक्षक साथी हैं जो हमारे ICT अवार्डीज हैं उनको भी आप देखेंगे, इवन वो टीचर जिनको ICT अवार्ड नहीं मिला है बट फिर भी वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उन्होंने अपने लेवल पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स के जो है जो सॉल्यूशंस हैं उनको फाइंड आउट किए कि किस तरीके से बच्चों के साथ हम जो है वो कनेक्ट रह सकते हैं। और एक सबसे अच्छा माध्यम जिसको आज हम कहते हैं कि आज आफ्टर पैंडमिक तो आज लगभग हर बच्चा व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम के साथ जुड़ा हुआ है। आप अगर इंस्टाग्राम को देखें तो इंस्टाग्राम पे आप अपनी चॉइस की चीज़ अगर ढूंढेंगे, आप अगर उसमें एकेडमिक्स की चीज़ ढूंढेंगे आपको मिलेंगे। मैं कई बार स्क्रॉल करता हूँ उसको तो मैं देखता हूँ बहुत अच्छी अच्छी रील्स फिजिक्स से रिलेटेड एकदम लाइफ की, किस तरीके से जो है जो तरंगे हैं वो आ करके डाइवर्स होती हैं, किस तरीके से जो है वो कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंसेज के चेंजेस आते हैं। तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। और अगर हम बड़े पैमाने पर स्कूल्स में चीज़ों को नहीं करें तो आप कुछ मत करिए, केवल उन रील्स को आप कलेक्ट करिए और उन रील्स को बच्चों को भेजिए, वो बच्चे देखेंगे, उन रील्स से बच्चों को बहुत फायदा होगा क्योंकि वो चीज़ें करके दिखाते हैं कि किस तरीके से दो बैलून्स अगर उनके बीच में हम जो है वो एयर ब्लो करते हैं तो किस तरीके से वो पास आते हैं, ऐसा क्यों होता है, जो डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस हैं वो क्यों होते हैं, मार्केट सिनेरियो क्या है, मार्केट में क्या चल रहा है, शेयर मार्केट कैसे काम करता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इजी वे में, बहुत इजी मेथड से आपके इंस्टाग्राम, फेसबुक पर और यूट्यूब शॉर्ट्स पर अवेलेबल हैं, वहाँ से भी हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि हम क्लासरूम में जाएं, हमारे पास बड़ा स्मार्ट बोर्ड हो, बड़ा प्रोजेक्टर हो, तभी हम केवल ICT का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी सर, और जैसा कि सर आपने जिक्र भी किया कि ICT का केवल इतना सा मतलब नहीं कि आप पावर पॉइंट के माध्यम से बच्चों को समझाएं, बट इट इज़ मच मोर देन दैट। तो जिस डायमेंशन की हम बात कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है बहुत से शिक्षकों के जहन में ये हो कि ICT का मतलब है कि कोई मुश्किल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना या उसके माध्यम से बच्चों को शिक्षा प्रदान करना। तो दरअसल ICT है क्या
और कई शिक्षक हमारे ऐसे भी होंगे जो इतने टेक सेवी नहीं हैं, यानी टेक्नोलॉजी को जिस तरह से शायद आप और हम समझते हैं, शायद शिक्षक, कई शिक्षक होंगे जो ऐसे नहीं समझते होंगे, तो उनमें एक ये भी हेजिटेशन होगा और ये भी डर होगा कि यदि हमसे गलती ना हो जाए क्लासरूम में, क्योंकि ये एक जनरल फियर है जो एक ह्यूमन बीइंग के साथ ही आता है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? जी मैम, देखिए आईसीटी का अगर हम बात करें जैसा कि डिफरेंट जो टूल्स हैं हमारे इस्तेमाल करने के लिए, पेंडेमिक से पहले तो ये प्रॉब्लम्स थी कि बहुत सारे हमारे जो साथी थे दे वर नॉट टेक सेवी, उनको कंप्यूटर चलाना नहीं आता था, गूगल फॉर्म बनाना नहीं आता था, बट पेंडेमिक के बाद एटलीस्ट मुझे इतना पता है कि आज की डेट में हर वो शिक्षक, चाहे वो 60 इयर्स प्लस का हो और चाहे वो 25 इयर्स का हो, उसको गूगल फॉर्म बनाना आता है, हर वो शिक्षक जो है जो क्लासरूम में जाता है उसको यूट्यूब चलाना आता है, हर शिक्षक को गूगल मीट चलानी आती है, जूम चलाना आता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना आता है। तो पैंडमिक के बाद एक तरीके से अगर मैं ये बात करूँ, निश्चित रूप से पैंडमिक एक हमारे लिए बुरा दौर था, बट अगर मैं एजुकेशन आईसीटी की बात करता हूँ तो मुझे ये लगता है कि पैंडमिक के आने से बहुत सारी चीज़ें पैंडमिक हमको सिखा गया, बहुत सारे आईसीटी के रिलेटेड जो टूल्स थे उनको हमको सिखा गया, जिन पर शायद हमारा कभी मन ही नहीं गया। लाइक अगर एग्जाम हम क्लासरूम में ले रहे हैं, लाइव ले रहे हैं, तो हमें कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी कि हम गूगल फॉर्म को बनाएं और गूगल फॉर्म से बच्चों को टेस्टिंग करें, हमें कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी कि हम बच्चों को अलगोदु समझ जो है वो बताएं, हमें कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी कि हम बच्चों को जो है वो गूगल मीट के थ्रू कनेक्ट करें, क्यों? क्योंकि रोज तो स्कूल में मिल रहे हैं। बिल्कुल, बट इसके आने की वजह से आज हम इंटरनेशनल लेवल पे कनेक्ट हैं, आपको मीटिंग करनी है एक घंटे के अंदर, आप इंटरनेशनल लेवल पे मीटिंग अरेंज कर लीजिए, इंटरनेशनली आप ग्लोबली जो है वो टीचर्स के साथ कनेक्ट हो जाइए। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें फायदे की रही हैं, बट हर टीचर को कोशिश करनी चाहिए, और जब आप प्रैक्टिस करते हैं, धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करेंगे और प्रैक्टिस के साथ वो चीज़ें आपको, क्योंकि ये लर्निंग बाय डूइंग है, आईसीटी बेसिकली लर्निंग बाय डूइंग है, जितना ज़्यादा आप इसमें काम करेंगे उतना ज़्यादा आप परफेक्ट होते जाएंगे, कोई भी चीज़ इसमें ऐसी नहीं। और गलत क्या होगा भाई, अगर पावर मान लीजिए आप कोई फाइल बना रहे हैं, गलत हो जा रही है, आप उस फाइल को डिलीट करके दूसरी बार कॉपी बना करके उसमें एडिटिंग करिए, अगर नहीं समझ में आता उसको डिलीट मारिए, फिर से कॉपी बनाइए, फिर स्टार्ट कर दीजिए, तो आपके पास रास्ते हैं। ये ऐसा नहीं कि पेज खराब हो जाएगा, आपने आधा लिखा था तो वो खराब हो जाएगा, फिर से पूरा लिखना पड़ेगा, कॉपी बनाइए, एडिटिंग करिए, नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत आ रही है उसको डिलीट मारिए, फिर से कॉपी बनाइए, फिर से स्टार्ट, मेक प्रैक्टिस, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप परफेक्ट हो जाएंगे। बिल्कुल सही कहा आपने, आपदा को अवसर में बदलने का एक बेहतरीन उदाहरण हमने कोविड पेंडेमिक के दौरान देखा। और सर, मैं एक अंतिम सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ, समय बहुत कम है हमारे पास, तो मैं चाहूँगी कि आप संक्षिप्त में इसका जवाब दें, आईसीटी के इस्तेमाल से, आईसीटी के पहले और आईसीटी का इस्तेमाल करने के बाद किस तरह के बदलाव आप अपने क्लासरूम में देखते हैं, बच्चों में किस तरह का एक परिवर्तन देखते हैं, सकारात्मक रूप से किस तरह से बच्चों में एक नई ऊर्जा आती है आईसीटी के इस्तेमाल के बाद? निश्चित रूप से मैम, आईसीटी के इस्तेमाल के बाद जो शिक्षा का जो स्तर है उसमें बहुत सुधार देखने को मिला है, क्योंकि बच्चे को टीचर जो बता रहा है उसके साथ साथ में अगर बच्चे को वीडियो देखने का मौका मिलता है तो उनको बड़ा मजा आता है। लाइक आज की मैं आपको घटना बताता हूँ, मैं क्लास में था एंड आई वॉज टीचिंग इंडियन इकोनॉमी ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस, तो मैंने बच्चों को बोला कि एक काम करना, तुम लोग घर पे जाना तो यूट्यूब से मदर इंडिया और 2 बीघा जमीन सर्च करना, उसको मूवी देखना। तो बच्चे बोले कि सर हम अकेले नहीं देखेंगे, हम लोग आपके साथ क्लास में देखेंगे। तो क्लास में जब बच्चे हमारे साथ वो वीडियो देखने की कोशिश करेंगे तो जाहिर सी बात है कि अगर मुझे कुछ कुछ चीज़ें कहीं पर है तो मैं उसको पॉज करके वीडियो को साथ में उस कंटेंट को भी एक्सप्लेन करूंगा जो हमारे सब्जेक्ट से रिलेटेड है ना। तो बच्चे ज़्यादा अच्छे से सीखेंगे और जब वो उस कंटेंट को लिखने के लिए बैठेंगे तो उनके दिमाग में वो चीज़ें चलेंगी कि हाँ ये ऐसा था ऐसा था, इस तरीके से बच्चे उसको रिकॉल आसानी से कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं बच्चों का जो रिकॉल करने की जो पावर है वो आईसीटी से जो है वो बड़ी है, आईसीटी के इस्तेमाल। बिल्कुल, और साथ ही शिक्षक और जो हमारे बच्चे हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनके बीच में जो एक कम्युनिकेशन गैप है, आईसीटी ने इसे भी मुझे लगता है एक बहुत बड़े स्तर पर इसे कम किया है। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपने अपने अनुभव से हमारे साथ साझा की हैं, आपका धन्यवाद। थैंक यू। All the viewers who have connected with us in this particular live interactive session where we were discussing the journey of National ICT Awardee Teacher, thanks a lot for being with us. And before wrapping up this program, here is an important piece of information for all of you regarding the availability of NCERT textbooks.
So as you all know that NCERT textbooks for this academic year 2023 to 2024, they are widely available all across the country and you may purchase them from the different sales counters of NCERT. Also, if you would like to place an order online for NCERT textbooks, then you may do it so from the website flashing on your screens in each and every program of ours. And in case if you would like to download the PDF or the soft copy version, then there are different mediums and one of them is Deeksha platform. Another one would be ePaathshala website and also NCERT's official mobile application. To explore more about authorized vendors or about the availability of NCERT textbooks, feel free to connect with us and also explore the website of NCERT. That is www.ncert.nic.in. Once again, thanking all of you for connecting with us. Do not go anywhere because next up we have our Sahyog session for all of you where we try to provide guidance for mental well-being and psychosocial support to all the students and viewers connecting from across the country in our different programs. And in the program ahead, we are going to discuss about how we can beat information overload. So keep connected with eVidya channels, take good care of yourself and we will be right back within few minutes. Namaskar.